नमस्कार आदाब विदर्भ स्वदेशी न्यूज मध्य अपने सर्वे स्वागत उपसंपादक अमीन खान यंची रिपोर्ट आज देनक चार सप्टेंबर दोंदूरा विश्रामगृह राष्ट्रवादी पार्टी शरदचंद्र पवार गट महाराष्ट्र प्रदेश युवा अध्यक्ष मेहबूब शेख नंदुरा तालुका व शहर अल्पसंख्याक प्रदेश उपाध्यक्ष अब्दुल रफीक व कार्याध्यक्ष जियाउल हक मकतेदार व सर्व पदाधिकारी व कार्यकर्त्यांची उपस्थितीत पार्टीचे वतीने सत्कार करण्यात आले तो आप सबका स्वागत है यहाँ पर महाराष्ट्र प्रदेश युवा और चाहते हैं कि आपकी पार्टी जो विधानसभा मतदार संघ की मांग की है इस पर पार्टी की तरफ से और आपकी तरफ से आप क्या बोलना चाहिए कार्यकर्ता ने उन्होंने बोले कि विधानसभा की मांग की है अभी इसके बारे में हम नेता, हमारे पवार साहब जिन साहब शुक्रिया याद के साथ कांग्रेस राष्ट्रवादी कांग्रेस शिवसेना है इसमें जब बात होगी तब वहाँ पर ये बात करते करेंगे यहाँ पर सिटिंग आमदार कांग्रेस का है आने वाले समय में हमको महाविकास आघाड़ी का महिला भारतीय जनता पार्टी को कराना है से लेना चाहिए ऐसा कार्यकर्ताओं तो के सूत्रों तो तो से मिली जानकारी के मुताबिक सिंह साहब को अपना है उनकी वापसी का चर्चा है तो इस पर आपका क्या कहेंगे पार्टी में अगर वो आना चाहते तो आप पार्टी में लेंगे पार्टी में किसको लेना है किसको नहीं लेना है इसका फैसला मैं नहीं करता मगर पार्टी की एक पॉलिसी तय है जो जो लोग पवार साहब को बुरे समय में छोड़ के गए हैं उनको अगर लेना है तो वहाँ के जो कार्यकर्ता जो निष्ठावान कार्यकर्ता है जो पार्टी के साथ बुरे समय में जुड़ के रहे वो कार्यकर्ताओं का पार्टी उनसे बात करेगी अगर वो कार्यकर्ता बोलते हैं तो उस पर कुछ निर्णय हो सकता है वरना ऐसा कुछ निर्णय होगा ऐसा मुझे लगता नहीं क्योंकि जब तक हमारा पुराना कार्यकर्ता जो पवार साहब के साथ निष्ठा से खड़ा रहा उसका अगर बोलना है कोई इस पर कुछ सोचा नहीं सकता है बहुत शुक्रिया महबूब शेख साहब हमने बात की और महबूब शेख साहब ने बताया है जो यूथ के अध्यक्ष है महाराष्ट्र प्रदेश के